अस्सलाम वालेकुम, यू आर वॉचिंग बैक टू बेरिया एंड आई एम योर होस्ट वाइजा रहमान। बैक टू बेरिया का थीम जैसे आप सबको मालूम है, हम अपने अलमनाई को कॉल करते हैं और वो करते हैं अपने एक्सपीरियंस शेयर हमारे साथ, पर्सनल लाइफ से रिलेटेड भी एंड प्रोफेशनल लाइफ से रिलेटेड भी। आज जो हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं वो हमारे बहुत ही पायनियर बैचेस में से हैं। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में उनका बहुत नाम है, चाहे आप बात करें इंटरनेशनली या आप बात करें लोकली। उन्होंने सर्व किया है प्राइवेट सेक्टर में भी एंड गवर्नमेंट सेक्टर में। These days he is working as a deputy chief ICT in Planning Commission of Pakistan. बात कर रही हूँ मैं नासिर महमूद मलिक साहब की। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? बहुत शुक्रिया जी फॉर इनवाइटिंग मी। कैसा लग रहा है बैरी आके? एक्सीलेंट जी, इट्स लाइक वन एंड हाफ ईयर। प्रीवियसली आई वाज हियर ऑन लाइक ऑन अ रेगुलर बेसिस, बट आप डेढ़ साल बाद काफी चेंज नजर आ रही है, काफी बिल्डिंग्स वगैरह नई बन रही हैं। कुछ अपने बारे में बताएं, कैसी लाइफ चल रही है आजकल, वर्क एक्सपीरियंस से रिलेटेड कहाँ काम कर रहे हैं, किस नोयत का काम है? अल्हम्दुलिल्लाह, एवरीथिंग इज फाइन। जस्ट टू गिव यू अ क्विक बैकग्राउंड, आई लाइक यू राइटली पॉइंटेड आउट, डिड माय इनिशियली बैचलर्स इन कंप्यूटर साइंस, देन आई डिड एमएस इन सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग फ्रॉम बेरी यूनिवर्सिटी इन 2006 टू 8 बैच। एट दैट टाइम द यूनिवर्सिटी वाज वेरी काइंड ऑफ अ स्मॉल, वी प्रोबब्ली हैड लाइक 8 or 9 students in our MS in Software Engineering. And probably that was first MS in Software Engineering offered by Berea University. So overall, I've got like 20 years of experience. I started from Habib Bank, initially served in HBL. And then I went to Doha, Qatar for about 5 years, where we kind of involved in IT-related affairs of the Pakistan Embassy. And there were a couple of schools over there, website and that kind of stuff. I served about 5 years in Berea, in Doha, Qatar, as manager IT. How was your experience in Qatar overall? Cultural differences बहुत ज़्यादा हैं, overall environment है, atmosphere है, मौसम का बहुत बड़ा difference है. On a lighter note, I got married in 2004, so my wife was kind of not happy in that kind of environment. You know, there is a kind of Saturday Sunday life over there, just a weekend life, and you are busy in your routines, basically air conditioned life. Sort of sedentary kind of a lifestyle, and you stay in those malls, and if you probably some people enjoy it, but I decided that probably it will not be a long journey over there in Doha, Qatar. Otherwise, on financial time, it was a very good assignment. I was satisfied, but as a family life, I think for me, as far as I decided that I need to come back to the country, and at that time the IT was at boom during the era of Musharraf. IT was booming. We had a Ministry of IT formed in somewhere around 2002. So we thought that we need to come back. So a lot of Pakistanis like me came back to serve the country. So I'm happy on that decision even of today. And right after 1 year, I knew that I need to upgrade my education. So straight away after, just after I think couple of months, in 2006 I joined Berea University in MS Software Engineering. And since then I'm basically associated with Berea University. It's like my second home. A lot of friends are there, like Dean Dr. Najam, HOD at that time, Dr. Tamim. I've got lots of friends. One friend, Dr. Faisal, you might know as well. He was in management sciences. Currently he's in Saudi Arabia. So I've been involved in like lots of activities. I'm a member of almost all kind of advisory committees and coming in and enjoying the work environment. I had been involved in a couple of MOUs signed for the university related to IoT, one I remember, and a couple of others. I also recall the National Mobile App Competition, which I conducted. And at the then Minister Hassan Iqbal was invited, and we had a great competition across the country in which about 5 million prizes were distributed. And that was led by me at that time, and it was a very excellent kind of a experience at that time. There are a lot of example like I can give you like the last 14-15 years of this journey. Professionally kafi grow kiya, aapke friends kafi connected honge aapke sath. Beria ke sath kaisa experience raha hai overall, kaam karke yahan padhke kaisa laga, kya aisi cheez hai jo aapne learn ki jo aapko baad mein bhi kafi zyada beneficial rahi? Friends kitne aapke life mein proceed kar rahe hain? Asal mein thoda sa hamara is liye se zara hum advantage keh lein ke जो हमारे टीचर्स हैं या कोलीग्स थे हमारे, वो देर काइंड ऑफ सिमिलर एज, सो हमें ये एक एडवांटेज था कि वो बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं था. लाइक आपके डीन है, डॉक्टर नजम है, या हमारे एचओडीज भी है, तो वी हैड वेरी फैमिली काइंड ऑफ रिलेशनशिप, एंड देर लाइक फ्रेंड्स मोर देन द टीचर्स और दैट. एंड यू नो वंस यू रीच टू एम फिल एंड पी एच डी, यू नो द सिमिलर काइंड ऑफ स्टफ विच दे नो. सो
So I have been to certifications. I've got like a couple of international certification, like the Oracle certification. I was Oracle certified professional, one of the very few at that time. I did it in 2001, in fact. I did administration track as well, and then a couple of quality assurance certifications related to CMMI. It is a basically US Department of Defense standard. So I am one of the very few certified, in fact, three or four people in the country. So that's what I have, but this all goes to my colleagues and friends over here in Berry University. We all are connected. I told you that during those visiting or advisory committee meetings, we gel along, and even I know lot of them. We had few trips as well together as well. So it's beyond Berry University as well. So those relationships, like I've told you, like we were 8 or 9 people in the class. We know each and everyone. Like Amir is currently in New Zealand. And like I was discussing you offset with Tamina. She's in currently Mirpur University, Azad Kashmir. So we are together even as of today. I don't remember that it's 20 years long, but we are here and we are together. So let's recall and go back to your student time. क्या ऐसी चीज़ है जो मिस करते हैं उस वक्त में, जो आप सोचते हैं कि अभी जो है वो मिस करता हूँ मैं स्टूडेंट लाइफ में, ऐसा था, या बहरिया ने आपकी पर्सनालिटी में या ग्रूमिंग में क्या ऐसी चीज़ इम्पार्ट की जो आपको लगता है कि ये सिर्फ बहरिया यूनिवर्सिटी के ही स्टूडेंट्स में या मेरे बैच में या मेरे अंदर ये चीज़ इन्वॉल्व हुई है या आई है? If I can choose one thing, probably that environment. I would say that nobody would say कि जी आज इधर ना बैठें या इधर ना आएं या इतने बजे ना आएं. We were studying in the evening. So हम दिन रात इधर ही होते थे और रात को भी बैठे हैं 11 बजे भी. और छोटा सा ग्रुप था हमारा, कंबाइंड स्टडी भी हम इधर ही लाइब्रेरी में बैठ, लाइब्रेरी अभी आते हुए लाइब्रेरियन को कह रहा था बड़ा तंग करते थे हम लोग. तो हम रात दिन उधर बैठे रहते थे और बड़ा एक अच्छा एक एनवायरनमेंट जो है वो चाय पे. और जैसे मैंने बताया फैकल्टी के साथ भी लॉट ऑफ इंटरेक्शन, वी कीप सिटिंग इन देयर ऑफिसेज. इट वाज काइंड ऑफ अ फैमिली एनवायरनमेंट और वी वर इनटू इट. आई डोंट वांट टू शेयर, बट ऑन अ पॉजिटिव नोट आई गॉट 3.8 आउट ऑफ 4 सीजीपीए एज वेल. सो वी वर, आई डोंट नो हाउ आई गॉट 3.8, वन ऑफ आवर फ्रेंड गॉट 4 आउट ऑफ 4 एज वेल. सो बट बिकॉज वी वर इन द एनवायरनमेंट, वी वर देयर इन द वेरी यूनिवर्सिटी वर्किंग टुगेदर हेल्पिंग ईच अदर आउट. सो इट वाज नॉट अबाउट मी और ही और शी. वी ऑलवेज वांटेड एवरीबॉडी टू सक्सीड. सो दैट was one thing which I missed, that we had a lot of good time over here. Even we were here on Saturday and Sundays as well sometimes. And we were sort of a cooperative with the teachers as well. At that time, the area was not having that kind of a faculty. And a couple of faculty members were coming from like FAST or NAST as well. So they were reluctant to probably, let's say, come on weekends, weekdays. And they used to request us if you can give time on weekend. So we were willing to give that time, and we kind of enjoy. Probably those I think is missing. Like couple of my cousins are studying in Berry, and especially for management sciences, I always recommend students to go there. My first cousin is studying over here in BBA as well. She is very much satisfied and enjoying. And I keep on sharing, but the environment has changed. I must say the things are different now. हमारे साथ बहुत अच्छी बातें कर रहे हैं नासिर महमूद मलिक साहब, और हमने उनसे बहुत सारी चीज़ें सीखी हैं और हम आगे और भी सीखेंगे. मिलते हैं एक ब्रेक के बाद. वेलकम बैक टू बैरिया. तो सर आप बताएं, आपने इतनी सारी पोजीशंस पे काम किया, 20 इयर्स का एक्सपीरियंस है, इंटरनेशनल, लोकल, इसके अलावा गवर्नमेंट का है, कॉर्पोरेट का है, आपने बहरिया को कैसे, क्या कंट्रीब्यूशन है, क्या आपने किया ऐसा कि आपको लगा कि आपने कुछ गिव बैक किया है अपनी ऑर्गेनाइजेशन को जहाँ से आपने सीखा इतना कुछ? ऐसे भी हम बात कर रहे थे कि मैं तो बहरिया को छोड़ा नहीं. जब से 2006 से मैंने स्पेशली एमएस के बाद जो है वो 2 साल से ऑन एंड ऑफ इन्वॉल्व रहा हूँ. स्पेशली जैसे मैंने बताया एडवाइजरी कमेटीज़ में मुख्तलिफ जगह पे मैं इन्वॉल्व रहा हूँ. प्लस कंट्रीब्यूशन की जहाँ तक बात है, तो प्रॉब्ली मैंने ही इनको आइडिया दिया था कि सारी यूनिवर्सिटीज़ जो पब्लिक सेक्टर हैं वो गवर्नमेंट से फंडिंग लेती हैं, तो वाई डोंट यू ट्राई फॉर फंडिंग फॉर डिफरेंट प्रोग्राम, स्कॉलरशिप्स एंड दैट काइंड ऑफ. प्रॉब्ली देर एट दैट टाइम देवर हैव लुकिंग फॉर द लैंड एज वेल, और एच8 साइट पर कोई इनकी लैंड का भी कोई प्रोजेक्ट था. सो वो रेक्टर
शायद फैज़ था आई थिंक एट दैट टाइम, तनवीर फैज़ सॉरी। सो उन्होंने उसको इनिशिएट किया और एट दैट टाइम कुछ प्रोजेक्ट्स हमने किए और बहरिया के लिए बेसिकली कुछ बच्चों को जो स्कॉलरशिप्स मिले उसमें थोड़ा सा मेरा भी कंट्रीब्यूशन है कि फर्स्ट टाइम बहरिया के बच्चों के लिए जो डिज़र्विंग बच्चे थे उनके लिए कुछ स्कॉलरशिप्स जो हैं वो प्लानिंग कमीशन से फाइनली एच ई सी के थ्रू फिर अप्रूव भी हुए, तो वो एक मेरी कंट्रीब्यूशन मैं समझता हूँ कि जो वैल्यूबल है। आप देखते हैं मार्केट में या फिर ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर बैरियन को काम करते हुए, आपको कैसा लगता है, क्या आपको फील आती है स्टूडेंट्स को देख के कि इन्होंने ये लर्न किया या अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, या कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिसको उन पर ज़्यादा काम करना चाहिए? और पॉजिटिव साइड तो पहले मैं कहूँगा कि बच्चे हमारे काफ़ी अच्छे शार्प हैं और लर्निंग एनवायरनमेंट जो बैरिया में मिलता है उसमें वो काफ़ी ग्रो करते हैं, स्पेशली कम्युनिकेशन स्किल्स जो मैंने नोट की हैं। मैंने कुछ बच्चे मेरे साथ भी मेरे ऑफिस में भी काम कर रहे हैं, कुछ मतलब जगह पे मैं देखता रहता हूँ, कुछ हायर पोजीशंस पे भी हैं, तो कम्युनिकेशन स्किल्स में बहरिया को एक एज हासिल है बाकी यूनिवर्सिटीज़ के मुकाबले में कि वो काफ़ी बच्चे आपके अच्छे होते हैं। एक लर्निंग जैसे मैंने शुरू में कहा कि फ्रेंडली एनवायरनमेंट है तो उसमें आप ज़्यादा लर्न करते हो, और नॉर्मल एक वो स्कूलिंग काइंड ऑफ ए लेक्चरशिप वाला एक माहौल नहीं है, तो उसमें एक डिफरेंट आपको मिलता है, एक आफ्टर क्लास भी एक एनवायरनमेंट है जो आप बाद में भी इंटरेक्ट कर पाते हो और टीचर्स आर ओपन और हमारा एक डिस्कशन जनरेट होती है, इवन आप रिसर्च में टीचर्स के साथ फैकल्टी के साथ इन्वॉल्व होते हैं, तो ये एक आई थिंक एक एज हासिल है बहरिया यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स को। बट ऑन द अदर साइड जो दूसरी साइड भी मैं आपको बताना चाहूँगा फॉर द यूनिवर्सिटी एज वेल के जो इंडस्ट्री के साथ लिंकेज है वहाँ आई थिंक बहरिया को मैनेजमेंट को ज़्यादा सोचना चाहिए कि इनको इंडस्ट्री में लेके जाएं, क्योंकि जो एक्चुअल हार्नेसिंग ऑफ द स्किल्स हैं ना वो तो जब तक आप इंडस्ट्री जिसमें उन्होंने काम करना है उसके साथ उसको इंट्रैक्ट आप नहीं करवाएंगे, उससे बात नहीं करेंगे, वो जाके देखेंगे नहीं, सीइंग इज़ बिलीविंग वाली बात है, तो वो जब तक वहाँ नहीं जाएंगे तो ये जो रिस्ट्रिक्शंस हैं ये थोड़ी सी हमें रिमूव करनी पड़ेंगी। और एक प्रॉब्ली एक सेमेस्टर शायद आप ना कर पाएँ लेकिन हर सेमेस्टर में प्रॉब्ली एक कोर्स एक ऐसा हो जो ऑन साइट आपको वहाँ पे आप जैसे आई कैन अंडरस्टैंड कि छः हफ्ते आठ हफ्ते कुछ आपकी होती हैं कुछ एक्टिविटीज़, बट एक रियल लर्निंग एनवायरनमेंट में आप जाके जब आप जो भी उसका एरिया है उसमें उसको भेजेंगे, आई थिंक उसको रादर कि वो डिग्री करे और उसके बाद वो ढूंढे कि मैंने कहाँ जाना है, तो उसको जो पहले ही मछली को अगर दरिया में आप फेंक देंगे तो उससे यकीनन उसमें बेहतरी आएगी, एक प्लेटफॉर्म डेवलप हो जाएगा। व्हेन यू वर स्टूडेंट आपके क्या एक्सपेक्टेशंस क्या थी मार्केट से रिलेटेड कि मैं कैसे ग्रो करूँगा या कैसे प्रोफेशनल लाइफ को परस्यू करूँगा? बिफोर ज्वाइनिंग बहरिया तो आई ऑलवेज न्यू कि आई एम बेसिकली पी एच डी मटीरियल, मैंने पी एच डी का मेरा प्लान था कि मैंने करनी है, आई वॉन्टेड टू लर्न मोर, माई जस्ट आई टोल्ड यू माई स्पेशलाइजेशन इज सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, क्वालिटी एश्योरेंस का मुझे चीज़ें बेहतर करने का प्रोसेस इंप्रूवमेंट का एक पैशन कह लें शौक कह लें, ड्यू टू दैट रीज़न आई चूज सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, आई डिड एम एस इन दैट। और उसमें फिर ये था कि रिसर्च है, आर एन डी है, जैसे मैंने बताया फैकल्टी है, उसके साथ आप मिल के काम करते हैं, ऑर्गेनाइजेशंस देखते हो कि कैसे आप बेहतरी आप लाते हो, तो जैसे मैंने कहा कि शायद हमें उस टाइम पे कुछ ज़्यादा एफर्ट, बल्कि एट दैट टाइम तो रिसर्च थी भी नहीं एम एस के अंदर, सो वो एक लैक रहा जो बाद में अल्हम्दुलिल्लाह फिर क्योंकि हमारा इन्वायरमेंट ऐसा था दे फैकल्टी काइंड ऑफ बिकेम फ्रेंड्स, सो उसमें फिर हमने बाद में उसको कवर किया, सो आई कंटिन्यूड विद दैट और आई एम परस्यूइंग टू गो फॉर पीएचडी इन द नियर फ्यूचर एज वेल। हमारे जो स्टूडेंट्स हैं जो ग्रेजुएट्स हैं जो मार्केट में जाते हैं इंटर्नशिप्स करते हैं, आप बता रहे हैं आपके ऑफिस में भी बहुत सारे काम करते हैं, आपको क्या लगते हैं कि उनकी एक्सपेक्टेशंस क्या है मार्केट से और रियलिटी क्या है, उनको रियलिटी चेक कैसे दिया जा सकता है कि मार्केट में जाने से पहले वो ये चीज़ लर्न कर लें? जो मैं अपना ऑब्वियसली दिस इज माय पर्सनल एक्सपीरियंस, जो मेरे ख्याल में जो हमारा टाइम था जैसे मुझे आई क्लियरली रिमेंबर माय अंकल वाज इन मोबिलिंक एट दैट टाइम, तो एक साल मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट विदाउट एनी थिंग मैंने इंटर्नशिप की, तो उस जमाने वो मुझे कहते थे यार लक्कड़ अजम पत्थर अजम, लेकिन यह कि आपने काम करना है देर विल बी नो पे, कंप्यूटर भी तुम अपना लेके आओगे, ये लाइट और ये बिजली और ये जो कुर्सी है ना इसकी भी एक कॉस्ट है, तो ये समझो तुम नहीं दे रहे हो, अदरवाइज यू वॉन्ट गेट एनी थिंग, और ये तुमने रात दिन मुझे वो 24 घंटे बिठाए रखते थे, समटाइम 12 बजे मैं जा रहा हूँ, रात 2 बजे जा रहा हूँ, बट वो जो एक साल का मैंने टफ टाइम गुजारा है ना, आज के बच्चे को जब वो यूनिवर्सिटी का बच्चा पहुँचता है जॉब पे तो पहले दिन वो कहता है कि मेरा ऑफिस कौन सा है, मेरा टेबल किधर है, मेरी चेयर किधर है, सो दे एक्सपेक्ट एवरी थिंग ऑन डे वन, सो प्रॉब्ली यू वॉन्ट गेट दैट काइंड ऑफ स्टाफ ऑन डे वन, सो दैट्स वॉट आई कैन गाइड माई स्टूडेंट्स और माई यंगर वंस और ग्रेजुएटिंग नॉट फ्रॉम बैरियर फ्रॉम एनी यूनिवर्सिटी, that you need to be working hard at initial stage probably to
टू मूव फॉरवर्ड. सो वो एक टाइम होता है जो आपको थोड़ा सा एफर्ट करनी पड़ती है. तो उस पर आई थिंक जो बच्चा आपका निकल रहा है उस पर अगर उस टाइम पे उसको बता दें भाई लाइफ इज़ लिटिल डिफरेंट. स्टूडेंट जब होते हैं, जब माँ बाप के पैसे से आप कुछ भी कर सकते हो, लेकिन जब अपने पैसों से आपको चीज़ करनी होती है ना, तो उसका रियल टेस्ट उसका तब आता है आपको. सो वो एक एक्सपेक्टेशन मुझे नज़र आती है आज के बच्चों में कि दे वॉन्ट टू गेट एवरी थिंग ऑन डे वन. सो हमारे टाइम पे शायद हमें आप लैब में भी बिठा दें 20 बंदों में भी. व्हेन आई जॉइंट प्लानिंग कमीशन तो हम एक लैब में 20 लोग बैठते थे. तो हमें कभी प्रॉब्लम नहीं हुई कि भाई यार ये हम 19 लोग साथ बैठे हैं, हम छोटी सी टेबल और एक कंप्यूटर इन्होंने दिया हुआ है. लेकिन आज मैं देखता हूँ कि वही बच्चा जब आता है वो कहता है नीड अ सेपरेट ऑफिस, आई नीड प्राइवेसी एंड ब्ला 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 दैट काइंड ऑफ स्टफ. सो प्रॉब्ली वो शायद एक ये डिफरेंस एक आ गया है कि शायद हम ये समझते हैं कि जो ग्रेजुएट निकला है तो उसको एक हाई फाई लाइफ डे वन से मिल जाएगी. तो वो एक गैप है जो आई थिंक जो मेरा पहला पॉइंट था कि हम जब उसको इंडस्ट्री में भेजेंगे उसको बताएंगे कि देर आर हार्डशिप्स, बट इफ़ यू आर गुड इनफ तो यू विल सर्वाइव इंशाल्लाह. बट थोड़ा सा एक टफ टाइम आपको आएगा, हर चीज़ आपको डे वन पे नहीं मिलेगी. सो दैट्स व्हाट आई कैन से एट द मोमेंट. और कोई ऐसी सजेशन या आप कोई ऐसा मैसेज देना चाहते हो हमारी फैकल्टी को या एडमिनिस्ट्रेशन को रिगार्डिंग द कल्चर ऑफ बैरिया या लाइफ एट बैरिया से रिलेटेड कोई बात करना चाहते हो? अगेन जैसे हम ऑफ द रिकॉर्ड भी बात कर रहे थे कि थोड़ा सा आपको स्टूडेंट को एक ब्रीदिंग स्पेस आपको देनी पड़ेगी. थिंग्स आर डिफरेंट हमारे, हम भी अब बच्चों वाले, हम देखते हैं कि बच्चों की लाइफ वो नहीं है जो हमारी थी. वी हैड मोर फिजिकल कॉन्टैक्ट, फिजिकल हम एक दूसरे से मिलते थे, बात करते थे. अभी भी हमारे जो दोस्त हैं, या इवन मैं अभी US गया हुआ था तो वापसी में मैं 3 दिन कतर रुका हूँ सिर्फ अपने दोस्तों से मिलने के लिए. मेरा कोई मकसद नहीं था वहाँ पे, कुछ यूनिवर्सिटी के थे कुछ जो भी थे, बट वी स्टेड 2-3 डेज और एक मेमोरी होती है. बट आज का इंक्लूडिंग माई सन डॉटर, दे आर मोर टू ई फ्रेंड्स, और वो जो अपनी मोबाइल की उनकी एक दुनिया है उसमें है. बट एट द एंड ऑफ द डे वी ऑल नो कि जो सेडेंटरी लाइफ स्टाइल है ये हमें किसी का नहीं छोड़ेगा. तो फिजिकल जो है ना वो एक्टिविटी मस्ट आप रखें, हाफ एन आवर. जो हेल्दी बॉडी हेल्दी माइंड वाली बात है कि हाफ एन आवर एटलीस्ट अपने लिए, अपनी ज़ात के लिए, अपनी बॉडी के लिए ज़रूर निकालें. एक्सरसाइज करें, वॉक करें, वट एवर यू कैन डू. बट अगर आप हेल्दी रहेंगे तो डेफिनेटली आप ग्रो कर पाओगे. अदरवाइज तो फिर वो क्रिकेट, तो आप आज के बच्चा, हम मुझे अच्छी तरह याद है सुबह 8 से रात 8 तक हम खेल लेते थे सारी गेमें. क्रिकेट से ख़त्म हुई, फुटबॉल शुरू हो गया. आज के बच्चे को हम 5 घंटे ज़रा धूप में खड़ा करके उसे कहीं कोई गेम खेलो, वो शायद मुश्किल हो जाएगा उसके लिए. सो दैट आई थिंक कुछ चीज़ें नहीं कर पाएंगे, लेकिन एटलीस्ट एक थिंकिंग है कि अगर आप थोड़ा सा इस तरफ सोचो कि बॉडी है तो ये सारी बातें आप कर पाओगे. अदरवाइज अगर सारा दिन आप इन टूल्स पे, गैजेट्स पे, जो स्क्रीन टाइम एक टर्म हम यूज़ करते हैं, तो ये स्क्रीन टाइम जितना आपका बढ़ता चला जाएगा आप शायद लाइफ को एंजॉय नहीं कर पाओगे, और यकीनन लाइफस्टाइल आपका डिग्रेड करेगा, और आपकी जो एक एक्सपेक्टेड लाइफ है वो तो डेफिनेटली आप भी देख रही हैं पूरी दुनिया में नीचे आ रही है. सो दिस इज़ व्हाट आई कैन सजेस्ट टू द न्यू, एंड वी ऑल्सो यूज़ इन IT डिजिटल नेटिव्स. तो ये हैं तो डिजिटल नेटिव. मेरा 6 साल का बेटा है, वो सुबह उठ के पहला उसने फ़ोन उठाना होता है, टैबलेट उठाना होता है, उसके फ्रेंड्स कौन से ऑनलाइन है, कौन से ऑफलाइन है. हमारे टाइम पे आई एग्री कि ये चीज़ें नहीं थी, तो हम वी प्रॉब्ली इन्जॉयड लाइफ मोर. बट आई थिंक ये चीज़ें बैलेंस, इस्लाम भी हमें ये कहता है ना म्याना रवि. सो इसको हम छोड़ नहीं सकते. मैं ये नहीं कह रहा कि हम छोड़ दें, बट देर शुड बी अ बैलेंस इन ऑल ऑफ दिस स्टफ टू हैव अ हैप्पी एंड सेफ एंड हेल्दी लाइफ. अच्छा, हम ऑफ द रिकॉर्ड भी एक बात कर रहे थे, मैं चाह रही हूँ कि हम जरा लाइटर नोट के ऊपर इस चीज़ को लेके जाए. आपने मेंशन किया कि जब आप स्टूडेंट थे तो यहाँ पे कोई इवेंट हुआ था, तो कोई हमारे साथ कोई चेरिशेबल मेमोरी या कोई ऐसी चीज़, कोई इवेंट से रिलेटेड, कि आप किसी क्लब का पार्ट थे, या आपको कैसा लगता है अब देख के आपका इन्वायरमेंट, पहले का इन्वायरमेंट, लर्निंग के परस्पेक्टिव से अगर हम बात करें तो कैसी चीज़ें ये क्लब्स और इवेंट्स जितने भी होते हैं, कैसे एक पर्सनालिटी को ग्रूम करते हैं, आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है इसके बारे में? मैं तो बड़ा स्ट्रॉन्ग बिलीवर हूँ, जैसे हम पहले भी बात कर रहे थे कि ये जो इवेंट्स होते हैं ये आपको क्लोज लेके आते हैं. लाइक हमारे टाइम पे एक फैशन शो भी हुआ है बैरिया यूनिवर्सिटी में. वी हैड अ ट्रिप, हम फैमिली के साथ मिलिए, फैमिली के साथ, कपल ऑफ अस वर मैरिड एट दैट टाइम एज वेल. तो फैमिली के साथ हमने ट्रिप किया और स्टूडेंट्स भी थे, तो वो जो मेमोरी थी, वो जब फैमिलीज आपस में मिली हैं, तो इट्स बीन लाइक 15-16 ईयर्स. बट मुझे लगता है कल की बात है कि हम दामने को गए थे, नथिया गली हम गए हैं, हम लाहौर गए हैं, हमने यहाँ पे वो जो दिन गुजारा है. सो वो जो होम कमिंग होती थी, तो हमारी वाइफ या लड़कियों के हस्बैंड जो थे, तो वो एक ही, हमें ये नहीं फील होता था कि कोई अलग है. वो भी अपने आपको बैरिया नहीं लगते हैं कि ये बैरिया की फैमिली फैमिली है. तो वो एक आई थिंक वो चीज़ अभी तक कंटिन्यू है अल्हम्दुलिल्लाह. दैट इज़ अ
memorable and cherishable memory of that time. थैंक यू सो मच, आपने हमें इतना टाइम दिया, इतनी ज़्यादा आपने अपनी नॉलेज शेयर की हमारे साथ, जो कि हमारे स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत ज़रूरी है सीखना, क्योंकि कहते हैं किताब से ज़्यादा बेहतर है कि किसी पढ़े लिखे इंसान के साथ वक्त गुजार लिया जाए. तो आप बहुत सारी वो चीज़ें सीख सकते हैं जो आप किताबों में सालों सालों सीखते हुए रह जाएंगे. बहुत अच्छा लगा आपने टाइम दिया. बहुत अच्छा लगा जी आपसे मुलाकात करके, और मोर देन वेलकम व्हेनेवर इट इज़ रिक्वायर्ड व्हाट वी कैन डू फॉर द यूनिवर्सिटी एंड फॉर द kids, I will say, you are more than welcome. Thank you very much for inviting. उम्मीद है आप लोगों को हमारा आज का प्रोग्राम बहुत अच्छा लगा होगा, हमने बहुत कुछ सीखा. नेक्स्ट टाइम हम मिलेंगे एक नए गेस्ट के साथ और हम सीखेंगे कुछ नई बातें. तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़.